ये एक पुराना मॉस्किटो रैकेट था मेरे पास, जिसमें सही से काम नहीं करता, इसका बैटरी ख़राब हो गया था। तो इसमें पुराना एयरपोर्ट के बैटरी और इसके चार्जिंग सर्किट को सेट कर रहे हैं, जिससे कि इसमें लिथियम बैटरी लगाने से इसका बैकअप पूरा बढ़ जाएगा। कम से कम एक चार्ज में 4 से 5 दिन चलेगा। और सी टाइप के मोबाइल के चार्जर से चार्ज भी होगा, जो कि आजकल हर घर में पाया जाता है मोबाइल का चार्जर सी टाइप का। इसको ग्लू गन से सेट कर देंगे सर्किट को, पूरा ये मस्त हो जाएगा। सेट करने के बाद इसमें चार्जिंग इंडिकेटर भी है कि जैसे सी टाइप का पोर्ट लगाएंगे तो इंडिकेट करेगा कि हाँ चार्ज हो रहा है। 650 मिली एम्पियर का इसमें बैटरी है। एयरपोर्ट का टेस्टिंग भी करके देख लेंगे और चार्जर से चार्ज भी करके देख लेंगे।